हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पापा जी टेक्नो में। मैं राहुल दोस्तों आज आपके लिए Redmi 13C फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज के टॉपिक में हम बात करेंगे डायलर पेड साउंड की। जैसे कि दोस्तों हमारे फ़ोन में यह डायलर पेड साउंड जो है यह प्रॉब्लम करता है। इस डायलर पेड साउंड को हम कैसे बंद करेंगे, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो पे बने रहिए, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको डायलर पेड के साउंड के बारे में बताएंगे जो आप ऑफ कैसे करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो पे बने रहिएगा, और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो सेटिंग ओपन करेंगे, देन दोस्तों यहाँ पे हमें साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन शो करना है। शो हो रहा है तो इसे टैप करेंगे। देन दोस्तों टैप करने के बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे जाएंगे हम एडिशनल सेटिंग वाले ऑप्शन पे। जैसे कि दोस्तों एडिशनल सेटिंग वाले ऑप्शन पे गए और हमें यहाँ पहला ऑप्शन शो हो रहा है डायलर पेड टैप, तो इसको हमें ऑफ़ कर देना है इस बटन को दबा के। ऑफ़ करने के बाद दोस्तों बैक हो जाएंगे। देन बैक होने के बाद हम अपने डायलर पेड का साउंड देखेंगे। जैसे कि दोस्तों हमारा डायलर पेड का साउंड बंद हो चुका है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने फ़ोन में डायलर पेड की कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।